अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों क्या हाल चाल है, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपकी सिलाई मशीन जो है ना बार बार सुई तोड़ दे या जो है सुई टेढ़ी कर दे तो क्या मसला हो सकता है। ठीक है, ये अभी सिलाई मशीन है, ये जो है ना बार बार सुई कभी तोड़ देती है और कभी जो है ना ये टेढ़ी कर, अभी ये सुई जो है ना इसने बिल्कुल टेढ़ी कर दी है। ठीक, तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है, जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहले पहुंचे। जी दोस्तों, अगर मशीन जो है ना आपकी ये सुई टेढ़ी करती हो और तोड़ती हो ना, इसकी दो मसाइल होते हैं। ठीक है, एक तो होता है अगर गाज की जो है ना टाइमिंग आउट हो, गाज बहुत ज़्यादा नीचे हो जाए तो इस वजह से जो है ना सुई तोड़ती है। ठीक, मशीन और सुई जो है ना ये टॉप भी करती है, वो टॉप कर ये सुई टेढ़ी कर देती है। ठीक है, तो इसका जो है ना ये ये इसकी जो है ना गाज की टाइमिंग ठीक है, ये देखें सुई नीचे इतनी आ रही है। ठीक है, ये सही है। इसका मसला क्या है, ये जो है ना शटल जो है ना ये अंदर से इसकी केम फिर गई है, इस वजह से ये मसला कर रही है। ये देख, ये जब सुई ऊपर से आती है ना तो ये शटल की ये यहाँ पे नोक पे लगती है। ये यहाँ तो इसका आसान साल ये है भाई, हमने शटल निकाल ली है। ठीक है, अगर हो ना आपका वो जो है शटल बॉक्स, ये तो चुटकी वाला है ना, अगर वैसे दूसरा पेच वाला भी हो ना तो उसको ये आपको जो है ना शटल निकालने की ज़रूरत ही नहीं है। वैसे फेर के इधर से चेक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा सुई जो है शटल के ऊपर लग रही है। तो इसका आसान साल ये है भाई, इधर से जो है ना ये नीचे जो है ना इस पुर्दे के रूलर वाले पुर्दे के साथ जो है ना ये पेच एक लगा होता है, इसको थोड़ा सा जो है ना लूज कर लेना। बाद मशीनों के अंदर पिन डली हुई होती है, पिन वाला जो है ना वो कभी भी ये मसला नहीं कर सकती। ठीक है, ये मसला उसके साथ नहीं आता। ये हमेशा पे पेच वाला जो यहाँ पे पेच लगा होता है ना, बाद में यहाँ पे जो है ना पिन डली हुई होती है, लेकिन इसका पेच वाली मशीनें जो है ना अक्सर ये मसला करती रहती है। ठीक है, ये पेच हमने लूज कर लिया, फिर इधर से पकड़ के ना पिचका ये प्लास के साथ प्लास ले लेना है, प्लास के साथ इस लट को पकड़ के ये ऊपर की तरफ थोड़ा सा फेर देना है, थोड़ा सा। ठीक है, ये थोड़ा सा फेरना है, थोड़ा सा फेर के फिर जो है शटल रख के चेक करना है। ठीक है, शटल रख के चेक करना है, ये सुई ऊपर से आ रही है ये, और इसके बाद ये फेरने से ये भी देखना है कि ये जो है ना नोक ये पीछे आनी चाहिए यहाँ पे शटल की, ये यहाँ पे ये अभी सुई से नोक आगे है। इस मशीन ने जो है ना अभी सुई तो नहीं तोड़ेगी लेकिन टांका इसने उठाना ही नहीं है, इस वजह से ये यहाँ से पकड़ के थोड़ा सा इसको और फेर लेंगे। ये ठीक है, इससे थोड़ा सा और फिरना हवा, ये ये इस तरह। ठीक है, ये लट को जो है ना पिछली तरफ थोड़ा सा ना बैक साइड पे फेर देना है। ये ठीक है, ये इस तरह करेंगे ना, ये यहाँ पे चलाएंगे। ठीक है, ये अभी कोई सुई नहीं तोड़ेगी, कोई किसी किस्म का ये जो है ना मसला नहीं करेगी। तो फिर उसके बाद आपने इस तरह करना है, ये मुकम्मल सेटिंग करके ना फिर ये जो है ना इस पेज को जो है ना अच्छे तरीके से दोबारा लाजमी टाइट करना। अगर ये पेज लूज रहेगा फिर भी आपकी मशीन जो है ना ये मसला कर सकती है। ठीक है, तो इस वजह से जो है ना आपने ये जो है ना पेज लाजमी जो है ना इसको टाइट करना है। ठीक है, बकाया लट को ये चेक कर लेना इधर से जो है ना इधर उधर फेर के ये जो है ना लचक थोड़ी सी हो, ज़्यादा लचक ना हो इसके अंदर भी। ठीक है, क्योंकि ये अगर ज़्यादा होगी ना इसके अंदर भी प्ले तो फिर इस तरह करेगी मशीन जो है ना चलती हुई फिर भी सुई तोड़ेगी, क्योंकि फिर जो है ना ये केरियल के ऊपर सुई लगेगी, इस वजह से सुई टूट जाएगी। ठीक है, उसके बाद फिर आपने जो है ना ये अभी टांका लगा के मैंने चेक कराना था लेकिन वीडियो लंबी हो जाएगी, इस वजह से जो है ना आपने टांका लगा के चेक कर लेना। अगर मशीन जो है ना तार देती, मिसाल वैसे तो बिल्कुल ठीक हो जाएगी, खुदा ना का तो खुद तार देती है ना नीचे तार देती हो तो शटल को थोड़ा सा आगे फेर देना हवा भर। ठीक है,
तो बकाया कुछ भी नहीं, बकाया ये अभी जहाँ पे शटल की कैम रखी है वहाँ पे बेहतरीन है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ सब दोस्तों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहले पहुँच सके। वस्सलाम।